हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में टच साउंड कैसे ऑन करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे, आपको देखना है और फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड, आपको ऑप्शन देखने को मिलता है फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में साउंड पे क्लिक कर लेना। साउंड पे क्लिक करने के बाद भी यहाँ आपको काफ़ी ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में सिस्टम साउंड, आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा टच साउंड का, आपको टच साउंड को ऑन करना है। यहाँ से आपको टच साउंड ऑन कर लेना है। तो हमारे फ़ोन में टच साउंड हमारा ऑन हो चुका है। तो इस प्रकार आपके फ़ोन में टच साउंड ऑन करेंगे। आई होप अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले नेक्स्ट इंटरेस्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।